हाय गाइस, मैं हूं आशुतोष मिश्रा और आप देख रहे हैं स्टेप यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में मैं एक स्पेशल केस कवर लाया हूं, जो कि स्पेशली अगर आप इसके देखोगे तो ये कवर नहीं है, ये एक तरीके से बम्पर है जो कि एक्स शेप में है। और ये स्पेशली है आईफोन XR के लिए, जिसे आप 10R भी कहते हो। तो आज मैं आपको दिखलाऊँगा, जो कि बहुत ही स्पेशली लगता है, और इसमें लगा के भी दिखलाऊँगा मैं इसे कैसे लगता है। तो सबसे पहले मैं आपको इसे अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, ये केस कवर आपको मिल जाएगा 1300 का, और मैं आपको इस पे नीचे लिंक दे दूँगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से बाय कर सकते हो। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो, ऐसा इसका डिब्बा था। बाकी अगर आप यहाँ पे देखोगे तो कहीं साइड में कुछ लिखा नहीं, यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पे XR लिखा हुआ है, मॉडल नंबर हो गया। तो बाकी हम इसे अनबॉक्स करते हैं। ऐसा ये था। तो जैसा कि हमारा ये देख रहे हो, यही हमारा वो बम्पर है। ये अगर आप देखोगे तो पहले हम बॉक्स को साइड में करते हैं। मेटल, अब इस मेटलिक कह सकते हो, क्योंकि ये कोई प्लास्टिक बॉडी नहीं है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो। और साइड में आप अगर देखोगे तो ये ग्रिप के लिए रबर भी लगा हुआ है, जो कि आपके मोबाइल को, ऐसा नहीं है कि आप बहुत दिन तक अगर लाया रहोगे तो आपके मोबाइल पे कोई, जैसे कि होता है कि बहुत से केस में आपका कलर था साइड था सा डिफेक्ट होने लगता है, कुछ ऐसा कोई आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है इस केस में, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो। और मैं अपने इस फ़ोन में लगाने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको इस बहुत सिंपल तरीके से लगता है ये केस। नीचे से अगर आपको फिट उठा लेना है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, और ऊपर से इसे यहाँ से फिट कर लेना है। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हो, आप अगर से चाहे तो आप दो आदमी अपने, आप किसी फ्रेंड का भी, आपने किसी भी मतलब किसी का हेल्प ले सकते हो, बट अगर चाहो तो अकेले भी लगा सकते हो इस कवर केस को, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, क्योंकि थोड़ा सा यहाँ प्रेस देना पड़ता है। यहाँ पे देखोगे सही तरीके से हुआ नहीं है। ये मैं लगा रहा हूँ। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो कि अब ये पूरा टच हो गया है, और कोई डर नहीं है, कभी खुलेगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे आप अगर देखोगे तो मैंने आपको पहले दिखलाया था कि यहाँ पे पिन है, तो जो कि आपका कहीं खुलने नहीं वाला है, ये एक तरीके से फिक्स आता है। बाकी अगर आप नीचे से देखोगे तो आप कहीं से भी आप चाहोगे ट्राई भी करना तो आपको खुलेगा नहीं। और काफ़ी अच्छा डिज़ाइन लगता है देखने में अगर आप यहाँ देखोगे। और बहुत से लोगों का ये भी मन होता है कि मेरा लोगो दिखते रहे, तो आपको इसमें ऐसा नहीं है कि आपका इसमें लोगो भी दिखता रहेगा। और बस दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और आप भी अपना कमेंट डालो कि आपको ये केस कैसा लगा। और जैसा कि मैं आपको बताया हूँ कि आपको इस केस का लिंक दे दूँगा, मैंने इसे अलीएक्सप्रेस से करा था। ये आपको 1300 अप्रॉक्स में मिल जाएगा ये केस आपको, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, साइड से मैंने आपको दिखाई दिया है। तो आज के दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ कि आपका वीडियो पसंद आया होगा। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till my shadow turns to sun rays.